दोस्तों, इस वीडियो को ध्यान से देखिए और बताइए कि इन तीनों में से खर्राटे कौन ले रहा है। इसका आंसर देने के लिए आपके पास है 10 सेकंड। दोस्तों, अगर आपने ध्यान से देखा होगा कि जो ए लड़का है उसने अपने कान में ईयरफोन लगा रखे हैं, इसका मतलब कि वह गाने सुन रहा है। और जो बी लड़का है उसने अपने चेहरे पर तकिया रख रखा है क्योंकि वह किसी शोर से परेशान है। तो सिंपली इसका आंसर सी है। जो सी लड़का है वह खर्राटे ले रहा है।